हेलो दोस्तों, आज आप जानेंगे कि बारिश कैसे होती है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। आंध्र मानसून हवाएं जब पर्वत से टकराती है तो ऊपर उठ जाती है। परिणाम स्वरूप पर्याप्त बारिश होती है। हम जानते हैं कि ज्यों-ज्यों ऊंचाई ऊपर बढ़ती है तापमान कम होने लगती है। 165 मीटर ऊपर जाने पर 1 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाती है। हवाएं जब ऊपर उठती है तो इसमें मौजूद वाष्पकण ठंडे होकर पानी की बूंदों में बदल जाती है। जब पानी की बूंदें भारी होने लगती है तो यह धरती पर गिरती है। इसे हम बारिश कहते हैं। चूंकि मानसून हवा में वाष्पकण भरपूर मात्रा में होते हैं तो इसीलिए बारिश भी जमकर होती है। तो दोस्तों, क्या आपको ये फैक्ट पहले से पता था? कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।